हेलो दोस्तों, मैं नीरज आपके लिए और एक बेहतरीन वीडियो लेके आ चुका हूं। तो आज की वीडियो होने वाली है हमारी बहुत ही बेहतरीन। तो आज हमारे पास है बेलवेक्स इंजन ऑयल। यह है आपका जूम 40 20W40 प्रीमियम मोटरसाइकिल इंजन ऑयल। इसका रेड कलर है और ये BS6 BS4 BS3 तीनों के लिए अवेलेबल है। और ये है रेड कलर में। और हमारे पास इसमें स्कूटी के लिए भी अवेलेबल है 800 ml। और ये है 10W30 और इसकी बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है। एक बार मैकेनिक भाई जो भी डालेगा, हमें अनुभव है कि अगली बार जरूर लेगा इस मोबिल को। ये बेलवैक्स की क्वालिटी है। हमारा एड्रेस है श्री बालाजी ऑटो ट्रेडर्स, काशीपुर, नियर बाईपास सिटी क्लब होटल के सामने। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ कल। थैंक यू।